हेलो एवरीवन, दिस इज़ शीना। वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हम क्लास 11 के बिजनेस स्टडीज़ में चैप्टर 1 करने जा रहे हैं, नेचर एंड पर्पस ऑफ बिजनेस। राइट, तो स्टार्ट करते हैं। अच्छा, अब हम नेचर एंड पर्पस ऑफ बिजनेस करने जा रहे हैं, तो इसमें हमें सबसे पहले ये तो पता होना चाहिए कि बिजनेस होता क्या है। तो इसके हम कॉन्सेप्ट के बारे में पढ़ेंगे। देखिए, हम अपने आसपास देखते हैं तो लोग कुछ ना कुछ एक्टिविटीज़ परफॉर्म कर ही रहे हैं, तो हर कोई इन एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करने में बिजी है। ठीक है, तो ये जो एक्टिविटीज़ परफॉर्म कर रहे हैं उन्हें हम कहते हैं ह्यूमन एक्टिविटीज़। इनमें से कुछ एक्टिविटीज़ ऐसी होती हैं जो कि मनी के लिए परफॉर्म की जाती हैं, और कुछ ऐसी होती हैं जो कि मनी के मोटिव से परफॉर्म नहीं की जाती हैं। अब जो मनी के मोटिव से परफॉर्म की जाती हैं उन्हें हम इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ कहते हैं, और जो मनी के मोटिव से नहीं परफॉर्म की जाती उन्हें हम नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ कहते हैं। यानी कि जिसमें हम काम कर रहे हैं लेकिन हमें पैसों से कोई मतलब नहीं है कि उससे हमें पैसे आए या ना आए। राइट, जैसे कि हम अपनी सोसाइटी को सर्व कर रहे हैं। अब ये कौन करते हैं नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़? इसकी एग्जांपल है सोशल रिफॉर्मर्स। राइट, अब इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ भी हमारे पास आगे 3 तरह की होती है: बिजनेस, प्रोफेशन एंड एम्प्लॉयमेंट। बिजनेस क्या है? बिजनेस एक ऐसी एक्टिविटी है जिसमें हम प्रोड्यूस करते हैं या फिर परचेज करके आगे सेल कर देते हैं गुड्स को या सर्विसेज को। राइट, तो उसे हम कहते हैं बिजनेस। नेक्स्ट इज प्रोफेशन। प्रोफेशन में क्या है? हमें एक स्पेशल काइंड ऑफ नॉलेज चाहिए होती है जिससे हम पैसे अर्न कर सकते हैं। राइट, जैसे कि टीचर्स, लॉयर्स, डॉक्टर्स वगैरह। और उसके बाद एक है जब हम दूसरों के लिए काम करते हैं लेकिन उसके बदले में मनी मिलती है, यानी कि जैसे कि वर्कर्स वगैरह, तो वो होती है एम्प्लॉयमेंट के अंदर। अब इसके बाद हम इन सब के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। सबसे पहले बात करते हैं बिजनेस के बारे में। बिजनेस एक ऐसी इकोनॉमिक एक्टिविटी है, ठीक है, जो कि हम रेगुलर बेसिस पे करते हैं ताकि हम प्रॉफिट अर्न कर सकें थ्रू द प्रोडक्शन एंड सेल ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। किसके थ्रू? प्रोडक्शन करने के बाद उनकी सेल करने से। अच्छा, अब इसके फीचर्स के बारे में पढ़ते हैं। तो सबसे पहले ये है कि ये एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है। इकोनॉमिक एक्टिविटीज वो होती हैं जो हम परफॉर्म करते हैं विद द मोटिव ऑफ अर्निंग मनी, और क्योंकि बिजनेस भी इसी मोटिव से परफॉर्म किया जाता है इसीलिए हम बिजनेस को भी एक इकोनॉमिक एक्टिविटी कहते हैं। नेक्स्ट इसमें इसका एक इंपॉर्टेंट फीचर है एक्सचेंज और सेल ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। हर बिजनेस में गुड्स और सर्विसेज की एक्सचेंज होती है। ठीक है, अगर गुड्स को हम पर्सनल यूज के लिए प्रोड्यूस कर रहे हैं, उसको सेल के लिए प्रोड्यूस नहीं कर रहे, तो उसे हम बिजनेस नहीं कहेंगे। इसके एग्जांपल देखिए, अगर कोई फैमिली के लिए कुक कर रहा है तो दैट इज नॉट हिज और हर बिजनेस। अगर कोई अपने रेस्टोरेंट के लिए कुक कर रहा है ताकि वो उस फूड की आगे सेल कर सके, तो उसे हम बिजनेस कह सकते हैं। थर्ड है डीलिंग्स आर ऑन अ रेगुलर बेसिस। ऑब्वियसली कि बिजनेस में जो भी डीलिंग्स होती है वो एक रेगुलर बेसिस पे होनी चाहिए। सिर्फ एक सिंगल ट्रांजेक्शन बिजनेस, उसको हम बिजनेस नहीं कह सकते। इसके एग्जांपल दे सकते हैं आप, जैसे कि अगर घर पे मेरे पास कोई पुराना सा रेडियो पड़ा हुआ है, उसको मैं एक प्रॉफिट पे बेच दूं तो दैट इज नॉट माई बिजनेस। लेकिन अगर मैं ऐसे रेडियोस को रोज रोज बेचूं, ठीक है, तो दैट इज माई बिजनेस। अगर मैं रद्दी वगैरह कुछ बेच रही हूँ एक दिन, तो मैं ये नहीं कहूंगी कि रद्दी बेचना मेरा बिजनेस है। ठीक है, अगर मैं रोज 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 बेचूं तो दैट इज माई बिजनेस। राइट, उसके बाद है हमारे पास प्रॉफिट मोटिव। तो एक बिजनेस का मेन मोटिव हमेशा यही होता है कि वो प्रॉफिट्स को अर्न कर सके, क्योंकि कोई भी बिजनेस बिना प्रॉफिट के सरवाइव कर ही नहीं सकता। ठीक है, अब क्यों नहीं कर सकता? अगर मेरे पास प्रॉफिट नहीं आएगा तो मैं थोड़े से पैसे अपनी तरफ से लगा के और सामान बेच दूंगी बिना प्रॉफिट के, फिर से बिना प्रॉफिट के। लेकिन प्रैक्टिकली सोचिए तो कितनी बार मैं अपनी तरफ से पैसे लगा के बिजनेस में ऐसे ही बेची जाऊं। ठीक है, तो अगर मेरे को प्रॉफिट में नहीं मिलेगा तो मेरा बिजनेस इस कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड में सरवाइव नहीं कर सकता। ठीक है, नेक्स्ट इज एलिमेंट ऑफ रिस्क। देखिए, हम जिंदगी जी रहे हैं, हमारी जिंदगी में भी बहुत सारे रिस्क होते हैं। क्या पता हम खड़े खड़े अभी मर जाएं, क्या पता अभी ऊपर से छत गिर जाए, तो अब फिर भी हम जिंदगी जी रहे हैं ना। इसी तरह जो बिजनेस है इसमें भी रिस्क है। ठीक है, तो रिस्क क्या है? अनसर्टेनिटी ऑफ लॉस, कि हमें नहीं पता कि हमारा लॉस हो सकता है अभी किसी भी टाइम।
रिस्क जो है वो बहुत सारे फैक्टर्स से रिलेटेड है, जैसे कि अगर कस्टमर्स के टेस्ट में चेंज आ गया, अगर हम फास्ट फूड बनाने का काम करते हैं और कस्टमर्स को फास्ट फूड नहीं, एकदम से सभी लोग हेल्दी डाइट पे चले गए, तो क्या हो सकता है कि हमारे फास्ट फूड का जो काम है वो ख़त्म हो सकता है या कम हो सकता है। ठीक है, तो ये एक रिस्क है। फैशन में चेंज हो जाने से, या मेथड्स ऑफ प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी में चेंज हो जाने से, या फिर ये भी हो सकता है हमारा सामान जो पड़ा हुआ है शॉप पे उसको आग लग जाए या उसकी चोरी हो जाए। तो ये एक रिस्क हमेशा ही इन्वॉल्व रहता है बिजनेस में। नेक्स्ट इज अनसर्टेनिटी ऑफ रिटर्न। अनसर्टेनिटी का मतलब क्या है कि हमें नहीं पता, लैक ऑफ नॉलेज है कि बिजनेस में क्या होने वाला है नेक्स्ट आने वाले पीरियड में। हम लोग क्या करते हैं, कैपिटल को तो इन्वेस्ट कर देते हैं कि हम गुड्स को तो बहुत ज्यादा अमाउंट में खरीद लेते हैं या प्रोड्यूस कर देते हैं, लेकिन हमें क्या पता कि वो सेल होंगे या नहीं होंगे, और होंगे भी तो प्रॉफिट पे होंगे या लॉस पे होंगे, उनसे ज्यादा प्रॉफिट मिलेगा भी या नहीं मिलेगा। तो ये भी एक हमारे पास हमेशा से अनसर्टेनिटी रहती है। ठीक है, और एक इसका लास्ट फीचर है प्रोडक्शन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। अब देखिए, कुछ भी चीज को अगर हम यूज करने लगे तो यूज करने से पहले हमारे लिए ये भी जरूरी है कि वो पहले से प्रोड्यूस हुई हो। हम खाने लगे हैं, पहले बना होगा खाना तभी तो दैट इज प्रोडक्शन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। पहले कंज्यूम करने से पहले उनकी प्रोडक्शन भी जरूरी है। अब बिजनेस एंटरप्राइज क्या क्या फंक्शन करती है? फाइनेंसिंग, प्रोडक्शन, मार्केटिंग एंड ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट। फाइनेंसिंग में क्या करती है एक बिजनेस एंटरप्राइज? अपने फंड्स को यूटिलाइज करती है ताकि वो बिजनेस को चला सके। ठीक है, उसके बाद है प्रोडक्शन। अब प्रोडक्शन क्या है कि एक बिजनेस एंटरप्राइज रॉ मटेरियल को फिनिश्ड गुड्स में प्रोड्यूस करती है, कन्वर्ट करती है। देन इज मार्केटिंग। आपको पता ही है, बड़ी बड़ी बिजनेस एंटरप्राइजेस से लेके छोटी छोटी हर कोई क्या करती है, मार्केटिंग करती है, अपने प्रोडक्ट्स की ऐड करती है जितना भी उनसे बन सके हर पॉसिबल वे में। नेक्स्ट इज ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट। आपको ये भी बताइए कि जो भी उनकी पर्सोनल है उसको वो अच्छे से ट्रेनिंग देते हैं वर्क, ताकि वो अच्छे से वर्क कर सके, तो वो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में भी हेल्प करते हैं। नेक्स्ट इज प्रोफेशन। प्रोफेशन भी एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है, इसे भी अर्न करने के मोटिव से किया जाता है, लाइक उस टीचिंग, डॉक्टर्स एंड लॉयर्स, दिस इज ऑल प्रोफेशन। अब प्रोफेशन भी एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है जिससे कि पर्सन, वो वाले पर्सन ही कर सकते हैं जिनके पास एक स्पेशल नॉलेज है और एक स्पेशल स्किल है। ठीक है, ताकि वो सोसाइटी के डिफरेंट सेक्शंस को सर्व कर सकें। इसके एग्जांपल्स डॉक्टर्स, लॉयर्स एंड टीचर्स एटसेट्रा। एम्प्लॉयमेंट भी एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है, लेकिन इसमें लोग दूसरों के लिए काम करते हैं और वो उनसे बदले में पैसे भी लेते हैं। इसके एग्जाम्पल मैनेजर, सुपरवाइजर, वर्कर एटसेट्रा। ठीक है, अब नेक्स्ट ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट है टॉपिक, डिफरेंस बिटवीन बिजनेस, प्रोफेशन एंड एम्प्लॉयमेंट। ये 6 मार्क्स में क्वेश्चन आ सकता है। वैसे तो आप खुद भी अब कर सकते हो क्योंकि मैंने आपको बेसिकली समझा दिया, लेकिन फिर भी सबसे पहले तो मोड ऑफ एस्टैब्लिशमेंट। बिजनेस के लिए हमारा खुद का एंटरप्रेन्योर का डिसीजन होता है और बाकी सारी लीगल फॉर्मेलिटीज कंप्लीट करनी होती है अगर हमें जरूरत हो तो। प्रोफेशन को स्टार्ट करने के लिए हमें एक सर्टिफिकेट्स की जरूरत होती है और एक प्रोफेशनल बॉडी के हम मेंबर होने चाहिए। जैसे लॉयर्स की भी एक प्रोफेशनल बॉडी होती है, डॉक्टर्स की भी होती है, तो हर एक की होती है, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स की होती है, ICAI वगैरह। ठीक है, देन एम्प्लॉयमेंट को स्टार्ट करने के लिए आपको एक एम्प्लॉयमेंट अपॉइंटमेंट लेटर चाहिए और सर्विस एग्रीमेंट चाहिए। ठीक है, अब बिजनेस में आपके वर्क का नेचर क्या है? आपको सेल और परचेज करनी है गुड्स और सर्विसेज की। प्रोफेशन में आपको क्या करना है? अपनी सर्विसेज को दूसरों तक पहुंचाना है। और एम्प्लॉयमेंट में आपको दूसरों के लिए काम करना है, जो भी आपके कॉन्ट्रैक्ट पे मेंशन होगा, जो आपने ऊपर साइन किया। नेक्स्ट इज क्वालिफिकेशंस। बिजनेस के लिए तो आपको पता है अनपढ़ लोग भी बिजनेस कर सकते हैं, लेकिन प्रोफेशन के लिए आपको एक स्पेशल क्वालिफिकेशन चाहिए, ट्रेनिंग चाहिए एक स्पेसिफिक फील्ड में। और एम्प्लॉयमेंट के लिए कॉन्ट्रैक्ट के अकॉर्डिंगली आपको जितनी भी क्वालिफिकेशन चाहिए उतनी होनी चाहिए। देन बिजनेस में आपको बिजनेस करने के बाद आपको रिवॉर्ड क्या मिलता है? प्रॉफिट। प्रोफेशन में आपको प्रोफेशनल फी मिलती है, जबकि एम्प्लॉयमेंट में आपको सैलरी या फिर वेजेस मिलती है। ओके, बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए आपको कैपिटल कितनी चाहिए? जितना बड़ा साइज होगा आपके बिजनेस का उतनी ही ज्यादा आपको कैपिटल चाहिए।
और प्रोफेशन में आपके लिए कैपिटल आपको कम चाहिए क्योंकि आपकी स्किल्स इसमें बहुत कमाल कर जाती हैं, ठीक है। और एम्प्लॉयमेंट के लिए तो आपने कैपिटल इन्वेस्ट ही नहीं करनी है। ओके, सबसे ज़्यादा रिस्क बिजनेस में होता है, सबसे कम रिस्क एम्प्लॉयमेंट में होता है और लो लेवल पे रिस्क होता है प्रोफेशन में। ऑब्जेक्टिव, बिजनेस का ऑब्जेक्टिव है मेन अर्न प्रॉफिट और प्रोफेशन का अर्न प्रॉफिट थ्रू सर्विसेज, जबकि एम्प्लॉयमेंट का आपको अपनी इनकम को अर्न करना है, ठीक है। देन आप बिजनेस में अपने इंटरेस्ट को ट्रांसफर कर सकते हो, प्रोफेशन में भी नहीं कर सकते और एम्प्लॉयमेंट में भी नहीं कर सकते। ओके, अब बिजनेस की ऑब्जेक्टिव्स के बारे में बात करते हैं। ऑब्जेक्टिव्स होते क्या है, किसी भी चीज का स्टार्टिंग पॉइंट, बिजनेस का एक स्टार्टिंग पॉइंट जिसके थ्रू हम बिजनेस को करने जा रहे हैं कि हाँ हमारा ऑब्जेक्टिव है कि प्रॉफिट को अर्न करना। तो बिजनेस का एक ही ऑब्जेक्टिव नहीं होता प्रॉफिट अर्न करना, इसके अलावा और भी बहुत सारे ऑब्जेक्टिव होते हैं, ठीक है। वो कौन कौन से हो सकते हैं, इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव्स मतलब फाइनेंस से, पैसे से रिलेटेड, और सोशल ऑब्जेक्टिव सोसाइटी से रिलेटेड। तो ऑब्जेक्टिव्स के बारे में पहले बात करते हैं। तो ये किसी भी बिजनेस का स्टार्टिंग पॉइंट होते हैं और ये क्या डिफाइन करते हैं कि मोटा मोटा हमें ये बताते हैं कि बिजनेस क्या करने जा रहा है, ठीक है। और देयर आर मल्टीपल, और हर बिजनेस के मल्टीपल ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, सिंगल ऑब्जेक्टिव नहीं होता, ठीक है। इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव कौन सी है, वो ऑब्जेक्टिव जो कि जिनके बिना हम बिजनेस को सोच नहीं सकते। सबसे पहले तो यही है प्रॉफिट मेकिंग, जो कि हम पढ़ चुके हैं कि इसका मेन ऑब्जेक्टिव यही होता है और बिजनेस बिना प्रॉफिट्स के सरवाइव नहीं कर सकता। अब प्रॉफिट क्यों चाहिए होता है, क्योंकि ये बिजनेस का एक सोर्स ऑफ इनकम है, ये एक सोर्स ऑफ फाइनेंस है बिजनेस का, ये एफिशिएंट वर्किंग के लिए बिजनेस में चाहिए होता है, टेक्नोलॉजी के लिए चाहिए होता है, कैपिटल के लिए चाहिए होता है, और बिजनेस की रेपुटेशन, जितना ज्यादा प्रॉफिट उतनी ज्यादा रेपुटेशन। और हम इस प्रॉफिट को ग्रोथ के लिए भी यूज कर सकते हैं बिजनेस की। नेक्स्ट हो सकता है इंपॉर्टेंट क्रिएशन ऑफ कस्टमर्स। हर बिजनेस चाहता है कि उसके ज्यादा से ज्यादा कस्टमर्स हों। इनोवेशन, हर बिजनेस चाहता है कि जिस जिस तरह टाइम में चेंज हो रहा है उस तरीके से उनके मेथड्स ऑफ प्रोडक्शन में या मेथड्स ऑफ सेल्स में भी चेंज हो, तो दैट इज इनोवेशन, ठीक है। तो इसके अलावा हमारे पास फिजिकल और फाइनेंशियल रिसोर्सेज और वर्कर्स की परफॉर्मेंस को भी इंक्रीज करना, ये सारे हमारे इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव्स हो सकते हैं। सोशल ऑब्जेक्टिव्स की बात करें तो क्योंकि बिजनेस हमारी एक सोसाइटी का पार्ट है तो उसको अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी फुलफिल करनी चाहिए। तो सोशल ऑब्जेक्टिव्स उसके लिए कौन से हो सकते हैं, इंपॉर्टेंट तो यही है कि आपको हाई क्वालिटी गुड्स चाहिए फेयर प्राइस पे, कम्युनिटी डेवलपमेंट के लिए कंट्रीब्यूशन, और आप अपने इन्वेस्टर्स हैं अगर आपके बिजनेस में तो आप उनको रिटर्न भी देना चाहते हो प्रॉपर। सो दीज आर द सोशल ऑब्जेक्टिव्स। इससे आगे हम कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग मी। प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू।